छोड़ो। धीरे छोड़ देना। यही हिस्से दुख रहे थे ना सारे के सारे। गीला छोड़ दियो। बॉडी रिलैक्स। छोड़ो। गीला छोड़ो। बॉडी रिलैक्स। नाक से सांस लो, मुंह से छोड़ो। एक बार और। बढ़िया लग रहा है, बात खुला खुला है। पेन तो काफी कम होगा। किस वजह से पेन ज्यादा फील हो रहा था आपको? सिटिंग वर्क है या लॉन्ग वर्किंग आवर्स? लॉन्ग हाँ, वर्क? सीट पे बैठे रहने और की कितनी वजह देर में पेन आ जाता था आपको? से नॉर्मली अगर 6-8 घंटे बैठ गए एक स्ट्रेच में तो दर्द